प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। होली आने वाली थी। पूरा गांव रंगों से भरने लगा था। गलियों में बच्चे दौड़ रहे थे, दुकानों पर गुलाल के ढेर सजे थे और हर घर में गुजिया की खुशबू फैलने लगी थी। लेकिन गांव के किनारे बनी एक टूटी सी झोपड़ी में इस बार भी सन्नाटा था। उस झोपड़ी में 10 साल का चंदू अपनी माँ के साथ रहता था। पिता कई साल पहले शहर कमाने गए थे, फिर कभी लौटकर नहीं आए। माँ लोगों के घरों में बर्तन मांजती, झाड़ू लगाती और जो कुछ मिलता उसी से घर चलता। चंदू रोज स्कूल से लौटते समय बाजार के सामने कुछ देर रुक जाता। वो रंगों से भरी दुकानों को देखता, लाल, पीला, हरा, गुलाबी। उसकी आंखों में भी रंग थे, लेकिन जेब खाली थी। वो बच्चों को पिचकारी खरीदते देखता, हंसते हुए घर जाते देखता और फिर चुपचाप अपनी झोपड़ी की ओर मुड़ जाता। माँ, बाहर कितना शोर है ना। सब बच्चे हंस रहे हैं, रंग खरीद रहे हैं। क्या हमारे घर तक होली नहीं आती? मैं हर साल सोचता हूँ कि शायद इस बार हमारी झोपड़ी भी रंगों से भर जाएगी, पर हर साल बस धूल ही उड़ती है। बेटा, जब तू मुझसे रंग मांगता है ना, तो मेरा दिल भी रंगों की तरह बिखर जाता है। काश मैं तेरे हाथों में पूरा आकाश भर देती, पर मेरी हथेली में तो सिर्फ मेहनत की लकीरें हैं। माँ, जब मैं बाजार के सामने खड़ा होता हूँ ना, तो लगता है जैसे रंग मुझे बुला रहे हो, पर मेरी जेब मुझे पीछे खींच लेती है। क्या गरीब बच्चों के लिए होली अलग होती है? क्या हमारे हिस्से में सिर्फ देखना ही लिखा है? बेटा, तुझे लगता होगा मैं तुझे रोकती हूँ, तेरी छोटी छोटी खुशियों से तुझे दूर करती हूँ, लेकिन सच ये है कि हर बार ना कहते हुए मेरा दिल 1000 टुकड़ों में टूटता है। घर में जब आटा कम होता है ना, तो माँ पहले अपने सपने कम करती है, फिर अपनी भूख और आखिर में अपने बच्चे की ख्वाहिशों से माफ़ी मांगती है। अगर मेरे पास थोड़े से पैसे होते ना, तो मैं सबसे पहले तुम्हारे लिए गुलाबी रंग लाता, क्योंकि तुम हंसती हो तो सबसे सुंदर लगती हो। माँ, तुम हमेशा कहती हो अगला साल अच्छा होगा, पर मेरा बचपन तो हर साल थोड़ा थोड़ा कम हो रहा है। मैं भगवान से रोज पूछता हूँ, क्या रंग भी अमीर गरीब देखकर बंटते हैं? आज जब सब बच्चे मुझे देखकर हंस रहे थे, तो एक पल को लगा मैं सच में अलग हूँ, जैसे इस त्योहार का हिस्सा ही नहीं हूँ। तू काम करने की बात करता है और मुझे डर लगता है। मैं नहीं चाहती तेरे नन्हे हाथों में जिम्मेदारियों का बोझ आए। तेरे हाथों में तो सिर्फ किताबें और रंग अच्छे लगते हैं। मैं जानती हूँ बेटा, बाहर जब बच्चे तुझे देखकर हंसते हैं तो तेरे दिल में चुभन होती होगी, पर याद रखना, गरीबी शर्म नहीं होती, मेहनत से भागना शर्म होता है। तेरे पिता जब गए थे ना, तो मैंने सोचा था जल्दी लौट आएंगे, पर अब तो हर त्योहार पर मैं बस यही दुआ करती हूँ कि तू कभी खुद को अकेला महसूस न करे। होली के रंग बाजार में बिकते हैं, लेकिन घर की इज्जत और संस्कार मेहनत से बनते हैं, और तू मेरा सबसे कीमती रंग है। आज अगर मैं तुझे गुलाल नहीं दिला पा रही, तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं तुझसे प्यार कम करती हूँ, बल्कि इसलिए कि मैं चाहती हूँ कल तू इतना बड़ा बने कि किसी और बच्चे की होली सूनी न रहे। जब तू हंसता है ना, तो मुझे लगता है जैसे मेरी सारी थकान उतर गई, जैसे मेरे सूने जीवन में भी किसी ने रंग भर दिए। याद रखना बेटा, हालात गरीब हो सकते हैं, लेकिन सोच कभी गरीब मत होने देना। चंदू रात को देर तक जागता रहा। छप्पर की टूटी छत से दिखते आसमान को देखते हुए उसने कल्पना की, काश उसके पास भी रंग होते, काश उसकी माँ भी हंसते हुए उसे रंग लगाती। सुबह होली का दिन था। पूरा गांव रंगों में डूब चुका था। हवा में गुलाल उड़ रहा था। हंसी, शोर, ढोल, सब कुछ जैसे एक त्योहार की कहानी सुना रहे थे। चंदू झोपड़ी के बाहर खड़ा सब देख रहा था। उसके चेहरे पर हल्की मुस्कान थी, पर आंखों में एक खालीपन। तभी अचानक पास के बड़े घर से कुछ बच्चे बाहर आए। वे पहले चंदू को देख हंसे, फिर उनमें से एक बच्चा चुपचाप उसके पास आया। उसके हाथ में थोड़ा सा गुलाल था। बिना कुछ कहे उसने चंदू के गाल पर हल्का सा रंग लगा दिया। एक पल के लिए समय जैसे रुक गया। चंदू की आंखें भर आईं। उसने शायद पहली बार महसूस किया कि रंग खरीदने से नहीं, बांटने से त्योहार बनता है। धीरे धीरे और बच्चे भी पास आ गए। किसी ने थोड़ा रंग दिया, किसी ने पानी की छींटें मारी।
कुछ ही देर में चंदू भी रंगों से भर गया। माँ दूर खड़ी ये सब देख रही थी। उसकी आंखों में आंसू थे, लेकिन इस बार वो आंसू दुख के नहीं, खुशी के थे। उस दिन चंदू ने सीखा कि होली सिर्फ अमीरों की नहीं होती, रंगों की कीमत पैसे से नहीं, दिल से तय होती है। शाम को जब पूरा गांव थक कर बैठा तो झोपड़ी के बाहर भी रंगों के निशान थे, जो गवाही दे रहे थे कि इस बार गरीब की होली भी अधूरी नहीं रही। अगर आज तेरे गाल पर किसी ने थोड़ा सा रंग लगा दिया है तो समझ ले भगवान ने मेरी दुआ सुन ली, क्योंकि मुझे डर था कहीं तेरे दिल से त्योहारों पर भरोसा ही न उठ जाए। मैं वादा करती हूँ अगली होली तक मैं और मेहनत करूँगी। शायद मेरे हाथों की दरारों में भी कभी खुशियों का रंग भर जाए। पर एक बात याद रखना, सबसे बड़ा त्योहार वो होता है जब इंसान का दिल साफ हो। आज जब सब बच्चे मुझे देखकर हंस रहे थे तो एक पल को लगा मैं सच में अलग हूँ, जैसे इस त्योहार का हिस्सा ही नहीं हूँ। पर जब उसने मेरे गाल पर थोड़ा सा गुलाल लगाया तो लगा जैसे किसी ने मुझे भी इस दुनिया में शामिल कर लिया। इतना सा रंग और दिल इतना खुश, तो फिर लोग इतने सारे रंग क्यों खरीदते हैं? माँ, आज समझ आया, असली खुशी रंगों में नहीं, अपनापन में होती है। जब उसने कहा होली है तो मुझे लगा जैसे पहली बार किसी ने मेरा नाम लेकर मुझे पुकारा हो। माँ, आज मैं गरीब नहीं हूँ, क्योंकि आज मेरे पास भी किसी का दिया हुआ रंग है। मैं बड़ा होकर बहुत पैसे कमाऊंगा, लेकिन सिर्फ अपने लिए नहीं, उन बच्चों के लिए जिनकी होली हर साल सूनी रह जाती है। अगली होली पर मैं किसी को अकेला खड़ा नहीं रहने दूंगा, जैसे आज मैं खड़ा था। भगवान, अगर देना ही है तो मुझे इतना बड़ा दिल देना कि मैं हर सूने चेहरे पर रंग भर सकूं, क्योंकि मैंने आज सीखा है सबसे बड़ा रंग इंसानियत का होता है।